जिला पन्ना से एक अजीबोगरीब खबर सामने आई है, जहां खांसी के सिरप समझ के एक युवक ने पी लिया खुजली का लोशन। और फिर जो हुआ वो आपको हैरान कर देगा। लोकेशन गहरा, थाना कोतवाली पन्ना। घटना पन्ना कोतवाली अंतर्गत गहरा गांव की है, जहां 35 साल का आनंद साहू 2 दिन से खांसी से परेशान चल रहा था। खांसी से राहत पाने के चक्कर में आनंद ने घर में रखी एक दवा की शीशी उठाई और बिना देखे बिना पढ़े उसे खांसी का सिरप समझ के गटक गया। लेकिन कुछ ही मिनटों में उसकी हालत बिगड़ने लगी। घबराया आनंद जब परिवार को बताने पहुंचा, तब जाकर सच्चाई का पता चला। वो शीशी खांसी का सिरप नहीं, खुजली की दवा थी। परिजन आनन फानन में आनंद को जिला अस्पताल पन्ना लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने तत्काल उसे भर्ती कर इलाज शुरू कर दिया। डॉक्टरों के मुताबिक अब युवक की हालत स्थिर है और धीरे धीरे सुधार हो रहा है। बताया जा रहा है कि युवक को अंग्रेजी पढ़नी नहीं आती, इसी कारण ये बड़ी गलती हो गई। गौर करने वाली बात ये है कि ज्यादातर दवाइयों पर पूरा विवरण सिर्फ अंग्रेजी में होता है, जिससे कम पढ़े लिखे लोगों के लिए समझना मुश्किल होता है। और इसी का नतीजा है आज की ये घटना। जरूरत है ऐसे मामलों से सबक लेने की और दवाइयों को संभाल कर रखने की। साथ ही दवाइयों पर हिंदी में भी स्पष्ट निर्देश लिखे जाएं, ताकि भविष्य में ऐसी घटनाएं न हो। ब्यूरो रिपोर्ट, बुंदेली वाणी न्यूज। मैं राजवीर, पन्ना से।